दोस्तों, स्वागत है आपको वीडियो से। चूंकि मेरा नाम मुकेश है। आज आप लोगों को बताएंगे मेरे पास एक सीबीआई है सैमसंग का, जिसमें प्रॉब्लम है, साउंड का प्रॉब्लम है। इसमें मॉडल नंबर देख लेते हैं, UA32M5570UA XXL 2018 मॉडल है। इसमें प्रॉब्लम क्या है, कस्टमर बताया हम कहीं दिखाए हैं, इसमें साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए दिखाते देखते हैं। और कहीं रिपेयरिंग भी करवाया था पहले, डिस्प्ले भी रिपेयर करवाया है शायद। तो चलिए दिखाते एक बार को यूट्यूब पर लेकर के दिखाते हैं। साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा है वो चेक कर लेते हैं। सेटअप बॉक्स से भी नहीं आ रहा है। देख रहे हैं लाइनिंग जो आ रहा है, डिस्प्ले कहीं रिपेयरिंग करवाया है कस्टमर। तो देखिए यूट्यूब प्ले हो गया। चलिए अब इसको हम प्ले करते वीडियो। देखिए साउंड 100 है लेकिन साउंड नहीं आ रहा। ठीक है, देख रहे हैं चल रहा है, वीडियो चल रहा है लेकिन साउंड इसमें नहीं आ रहा है। तो चलिए बने रहे वीडियो में। टीवी को ऑफ करते हैं, कवर को थोड़ा साइड कर लेते हैं। कवर शॉर्ट कर लेगा। यहाँ पे दिखा है बोर्ड सर। पहले तो हम वोल्टेज चेक करेंगे। ठीक है, वोल्टेज चेक करने से पहले यहाँ पे हम चेक करेंगे कंटिन्यूटी। चलिए इसको हम कंटिन्यूटी चेक करते हैं। ठीक है, जितना भी ये एनपीसी रहता है ना, ये भी आपको चेक करना पड़ेगा। शॉर्टिंग तो नहीं है, ग्राउंड से शॉर्ट दे रहा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए इसमें हम कनेक्ट, यहाँ पे हम लाइन दिए। अब इसमें हम वोल्टेज चेक करेंगे। ठीक है, चलिए यहाँ पे इसको हम यहाँ रख देते हैं। देखिए ये है ऑडियो सेक्शन। ठीक है, यहाँ पे ऑडियो सेक्शन है। यहाँ पे क्या होना चाहिए, वोल्टेज आना चाहिए 12 वोल्ट। जैसे इस पे वोल्टेज बन रहा है, देखिए सॉरी, देख रहे हैं 3.3 वोल्ट यहाँ बन रहा है। ठीक है, और यहाँ पे बनना चाहिए 12 वोल्ट। ठीक है, यहाँ पे 12 वोल्ट नहीं आ रहा इस तब। तो यहाँ पे 12 वोल्ट आना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे 12 वोल्ट नहीं आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 12 वोल्ट आ रहा है। देख रहे हैं मल्टीमीटर पे 12 वोल्ट आ रहा है। कोई इधर काम भी किया हुआ है, देख रहे हैं सर, काम किया हुआ है। तो 12 वोल्ट यहाँ आ रहा है, यहाँ पे। ठीक है, इस पे भी जा रहा होगा 12 वोल्ट। यहाँ पर 6 वोल्ट जा रहा है। ठीक है, इस पे देखते हैं, इससे यहाँ पे देख रहे हैं 12 वोल्ट आ रहा है। तो यहाँ 12 वोल्ट आ रहा है, तो कुछ नहीं करना है। यहाँ से एक जंपर उठा कर आप इस कॉइल पे दे दिए, यहाँ पे दे दीजिए कैपेसिटर पे, तो भी आज अगर नहीं वहाँ करना है तो टीवी एक बार ऑफ करके, ठीक है, जब यहाँ वोल्टेज आ रहा है, कैपेसिटर के प्लस पिन है यहाँ पे, तो यहाँ से यहाँ पे एक कनेक्शन आया होगा। तो इसको क्या करते हैं, हम मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी करते हैं। कंटिन्यूटी करने के बाद एक तार को यहाँ कैपेसिटर पे रखते हैं प्लस पे। उसके बाद यहाँ पर हम चेक करेंगे किस पॉइंट पे आ रहा है। ठीक है, ठीक है ना, ऐसे हम चेक कर लेंगे। ठीक है, ऐसे चेक कर लेंगे। ये यहाँ पे जरूर आ रहा होगा इसका वोल्टेज कनेक्शन। देखिए नहीं आ रहा है, देखिए देखिए यहाँ पर आ रहा है, यहाँ आ रहा है कनेक्शन इसका। ठीक है ना, 12 वोल्ट का यहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है। तो यहाँ पे 12 वोल्ट बन रहा है। यहाँ से क्या कीजिएगा, जंपर उठा के यहाँ मार दीजिए, नहीं तो फिर यहाँ से यहाँ कर दीजिए। तो चलिए बन रही है वीडियो में, हम एक जंपर मार कर दिखाते हैं। ठीक है, देख रहे हैं यहाँ पे ठीक है। सोल्डिंग आप क्या करते हैं, यहाँ करते हैं। छोटा सा तार भी जोड़ सकते, जरूरी नहीं है 12 तार ही जोड़िए, छोटा तार भी आप यहाँ जोड़ सकते हैं। चलिए इसको थोड़ा करने पहले अच्छा से
ये पकड़ लिया। अब इसको यहाँ पे हम कनेक्ट कर देते हैं, बस हो गया। ठीक है, तो चलिए अब क्या करते हैं, इसमें तो लाइन देकर देखते हैं। ठीक है, जंपर कनेक्ट हो गया तो लाइन देते हैं। लाइन ऑन हुआ, देख रहे आवाज़ आ गया, देखिए आवाज़ आ गया। चलिए यूट्यूब प्ले करते हैं। तो देखिए यूट्यूब प्ले हो गया, एगो गाना बजा देते हैं, देखते हैं साउंड क्या हुआ। देख रहे साउंड आ गया, देख रहे। तो ये टीवी साउंड ओके हो गया। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कमेंट शेयर करें। अगर ये वीडियो टेक्नीशियन देख रहे हैं, कोई भी एलईडी एलसीडी के पार्ट्स चाहिए तो दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। अगर पटना से वीडियो देख रहे हैं, अगर आपका टीवी खराब हो गया है तो दिए गए नंबर पर कॉल करके आप टेक्नीशियन घर पे बुला सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।